हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मैजिकल फ्लेवर्स। आशा करुँची आपण मैंने बहुत भलरे थे। आज आम गोटे ऑथेंटिक चिकन करी बनैबा बहुत ही कम इंग्रेडिएंट सहित। आम ए कौन भी बाहर जिनस यूज करवानी। तेले चलतु देखा ए कौन कौन सब सामग्री आवश्यक होची। एथिपाई मु 700 ग्राम चिकन को भल भाव धोई लुण हलदी गोलैकी रखी। मसला पाई मु एठी अदा रसुण नहीं जाइछि। मन रखिबे यही तरकारी पाई आमे जेतिकी अदा नबा तार 2 गुणा रसुण नबा। 3टी पियाज को मीडियम साइज रो पियाज को एठी नहीं जाइछि। 2टी आलू को भल भाबरे धोई मु ताको काटी रखिछि। लुण हलदी आ काश्मीरी रेड चिली पाउडर को नहीं जाइछि। 2 चम्मच दही नहीं। यही तरकारी रे आमे टमाटो यूज करूनु, सेति पाई मु एठी दही नहीं जाइछि। बस एतिकी ही इंग्रेडिएंट्स तरकारी यही तरकारी पाई। ताले आसंतु एबे तरकारीटी बनैबा स्टार्ट करिबा। मु एबे गैस ऑन करी कड़ाई को बसई नहींची। कड़ाई गरम हो गलानी। सेथिरे मु एबे सोरिष तेल दे दउची। एठी मु 3 बड़ चम्मच सोरिष तेल नहीं जाइछि। तेल गरम हो गलानी। एथिरे मु एबे बाटी रखिथिबा अदा रसुण रो पेस्ट को दे दउची। प्राय तो आमे प्रथमे पियाज को भाजी थाओ, किंतु एई तरकारी पई आमे फास्ट अदा रसुण पेस्ट को भलो भाबरे कसी नबा जे पर्यंत तार कंचा स्मेलटी न जाइछि। आकु आमे हाई फ्लेम रे 1-2 मिनिट पर्यंत भलो भाबरे कसी नबा। अदा रसुण पेस्ट कसी हो गलानी। एथिरे एबे आमे काटी रखिथिबा पियाज को दे दबा। ताकू मध्य आमे भलो भाबरे गोळेई नबा। फ्लेम को लो रखी एबे आमे पियाज को 2-3 मिनिट पर्यंत भाजी नबा जे पर्यंत पियाज टिके सॉफ्ट न हो जाइछि। एठी मु एबे काश्मीरी रेड चिली पाउडर को दे दउची। एहा द्वारा तरकारी रे गोटे बहुत ही भलो कलर आसीबो। देखंतु 1-2 मिनिट हो गलानी। आकु एबे आमे भाजीबार पियाज मध्य टिके सॉफ्ट हो गलानी। एबे मु एथिरे अल्प टिके चीनी ऐड करूती। आधा चम्मच रु भी कम चीनी मु एठी दई दउची। एटा तरकारी को गोटे बहुत ही भलो फ्लेवर दबो। को एबे आमे गोळेई नबा। एबे मु एथिरे काटी रखिथिबा आलू को देई दउची। प्राय तो आमे आलू को भाजी नऊ तरकारी करबा पूर्वरु। एथिरे किंतु आमे कंचा आलू को देई परिबा। आलू को देई आपण आउ 2-3 मिनिट को कसी नियंतु। एई पॉइंट रे मु फेंटी रखिथिबा दही को भी सेथिरे देई दउची। मने रखिबे दही देला बेले फ्लेम को लो रे रखिबे। एबे आमे ए सब को भलो भाबे गोळेई नबा।
एबे मु एथिरे चिकन को दे दउची। चिकन को देला परे आमे एबे फ्लेम को हाई रखी आको 2 मिनिट पर्यंत कसी नबा। एठी मु बाकी रखिथिबा लूण और हळदी गोटे चमच लूण मु ऑलरेडी चिकन रे गोळेई देइथिली। बाकी गोटे चमच लूण को मु एबे एठी ऐड करि दउची। याको हमें भलो भाबरे एबे गोळेई नबा। एबे फ्लेम को मीडियम रे रखी हमें याको 10 मिनिट भलो भाबरे कसी नबा। देखंतु चिकन कसी हबा 10 मिनिट हे गलानी। साइड रु तेल मध्य बाहरी गलानी। एबे हमें एथिरे गरम पानी को दे दबा। मने रखिबे हमें एटा चिकन रो झोल बनौचो तो आपण पानी सही अनुसार देबे। देखंतु एठी तरकारी रो कलर टा केते बढ़िया आसी जाईची। झोल पतला अछि। एटा खाइबा को मध्य बहुत ही टेस्टी। आपण एटा निश्चय ट्राई करिवे। एबे हमें याको फुटिवा पई छाड़ी देबा। देखंतु तरकारी फुटिबा प्राय 5-7 मिनिट हे गलानी। आलू मध्य सिझी गलानी। एबे एथिरे मु कुटी रखिथिबा खंडे दालचीनी आउ 2टी गुजराती रो गुंड को एथिरे दे दउची। मन रखिबे एथिरे आमे कौनसी भी बाहर रो गुंड मसला यूज करूनु। एबे आमे याको आउ 2 मिनिट फुटेई नबा। तरकारी फुटिबा 2 मिनिट हे गलानी। एबे मु फ्लेम को ऑफ करि दउची एवं एथिरे काटी रखिथिबा धनिया पत्र को दे दउची। तरकारी ठंडा हे गले याको आपण भात किंबा रोटी सहित सर्व करि परिबे। एटा बहुत ही गोटे टेस्टी डिश आउ बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स रे बनि जाए। एटा आपण निश्चय बनेइबे एवं मते कमेंट माध्यम रे जणेइबे कि आपनको तरकारीटी केमती लागिला। थैंक्स फॉर वाचिंग।